आज 16वें नंबर की चीज़ है कि जिससे इंसान को बचना चाहिए, वो है बिला ज़रूरत नमाज के अंदर कसदन जानबूझ के खंखारना यानी या इस किस्म की कोई आवाज़ निकालना जिस आवाज़ का कोई लफ्ज़ बन जाए, तो ये भी मुफसिदात सलात में होगा। एक तो हो गया उज़्र की वजह से गला साफ़ करना पड़ता है, या खांसी आ गई या कोई उज़्र आ गया, उस वजह से अगर होगा तो फिर नमाज नहीं टूटेगी। दूसरा हो गया जानबूझकर, वही बात जो पिछली बार बयान हुई कि देर हो रही है, अब इमाम साहब को इशारे भी दिए जा रहे हैं खांसी कर करके या कुछ करके, ऐसा भी हो सकता है, या यूं ही कर रहा है, तो लिखा है फुक़हा किराम ने कि ये नमाज को तोड़ने वालों में से